हे व्हाट्सअप गाइस, दिस इज राज यूजिंग राज बेंगल। आज हम देखेंगे टीवी का एक वायरलेस स्पीकर। चलिए शुरू करते हैं। इसके अंदर खास कुछ नहीं दिया हुआ है, एक चार्जर दिया हुआ है और इसके अंदर एक स्पीकर है। इधर एक वॉल्यूम अप और डाउन का बटन है, ये इधर ऑन ऑफ का बटन है, ये एफएम का बटन है और ये पॉज करने का बटन है और एक इधर छोटा सा एक माइक दिया हुआ है और इसके अंदर इधर आउट का जैक है, इधर यूएसबी का पोर्ट है। साउंड टेस्ट कर लेते हैं। ये स्टार्ट करने के लिए ये बटन प्रेस करके होल्ड करना पड़ता है। PG transport Bluetooth is ready to pair. बहुत ही लाउड है, तो चलिए पेयर कर लेते हैं। तो पेयर हो गया, एक गाना स्टार्ट करते हैं। When I'm up through the night, I can't turn down the noise. Say all the words out of my mind about who I'm supposed to be. I start to believe I can't get it right. Remember the days I let slip away. It was simpler time. प्राइस के हिसाब से ये प्रोडक्ट अच्छा है, बिल्ड क्वालिटी भी अच्छा है और साउंड भी ठीक ठाक ही है, बेस भी ठीक ठाक ही दे देता है, तो ठीक ठाक है ये सब। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट और शेयर कर देना। थैंक यू।